नॉर्थ सी हमेशा से रहस्यों से भरा रहा है। घने कोहरे और तेज तूफानों के कारण यहाँ कई जहाज अचानक गायब हो गए। माना जाता है कि समुद्र के नीचे प्राचीन भूमि डॉगरलैंड डूबी हुई है, जो कभी इंसानों का घर थी। मछुआरे अजीब आवाजें और अनजान रोशनी देखने का दावा करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान यहाँ कई नौसैनिक दुर्घटनाएं हुई, जिनके मलबे आज भी समुद्र की गहराई में पड़े हैं। बदलता मौसम, गहरी लहरें और डूबी सभ्यताओं की कहानियां नॉर्थ सी को आज भी एक रहस्यमयी समुद्र बनाती है।